हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू टेक विद ट्यूटोरियल फॉर विजुअली इम्पेयर्ड। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन को ऑल पर सिलेक्ट कीजिएगा ताकि हमारे अपलोड की हुई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो हमारी वीडियोस को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और एक प्यारा सा कॉमेंट करना ना भूलिएगा। थैंक यू। तो हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज का मैं एक नई वीडियो के साथ एक एप्लीकेशन के साथ आया हूँ जिसकी मदद से हम रिंगटोन सेट कर सकते हैं, वो भी एक्सेसिबल वे में। तो गाइस, इसके ऊपर हमारे पास रिकमेंडेशन आई थी कि एक रिंगटोन एप्लीकेशन के ऊपर वीडियो बनाई जाए, ठीक है। तो इसकी रिकमेंड आई थी हमारे पास, तो हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो एप्लीकेशन का नाम है मॉकअप। प्ले स्टोर पे आपको इजीली मिल जाएगा, सर्च करना है MOBCUP मॉकअप, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल पे लिंक दे दूंगा, तो वहां से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जो लोग इस एप्लीकेशन का यूज जानते हैं वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, लेकिन जानने से पहले वो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करें ताकि हमारे द्वारा अपलोड की हुई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइस, टेलीग्राम चैनल की लिंक, इंस्टाग्राम की, फेसबुक की लिंक्स अबाउट पेज में दे रखी है यूट्यूब के। आप चाहे तो हमें वहां से फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम पे आप चैनल पे जुड़ सकते हैं। तो चलिए गाइस, वेलकम बैक टू टेक विद ट्यूटोरियल फॉर विजुअली इम्पेयर्ड। मैं हूँ आपका होस्ट सहाद मालिम। ये लाइन मैंने बाद में बोला, तो चलिए चलते हैं मॉकअप में। तो ये रहा वो एप्लीकेशन, देख लेते हैं कैसे रिंगटोन इसकी सेट करना है। एप्लीकेशन में जाने से पहले इसकी कुछ बातें हैं मैं आपको समझाना चाहूँगा। इसमें लॉगिन प्रोसेस भी है, तो अगर आप करना चाहे तो करें, नहीं करना चाहे तो एज योर विश, आपकी मर्जी, ठीक है। तो हमने तो यहाँ पर लॉगिन कर रखा है, तो आप भी लॉगिन करिए। तो और जो भी परमिशन वगैरह है वो रिंगटोन सेट करते वक्त आपसे मांगेगा, तो आपको दे देना है, ठीक है। तो एप्लीकेशन का बिल्कुल सिंपल इंटरफेस है। तो चलिए एप्लीकेशन में चलते हैं। तो ये रहा हुआ एप्लीकेशन, ठीक है। तो इसका एप्लीकेशन का इंटरफेस एकदम सिंपल है, ठीक है। ये ऐड है वैसे। ये पहला टैब हमें मिलता है सर्च टैब का, ठीक है। इजीली हमें यहाँ से कोई भी रिंगटोन हम सर्च कर सकते हैं, नोटिफिकेशन भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। रिंगटोन्स है, एक्सप्लोर वैरायटीज ऑफ रिंगटोन्स, ठीक है। इधर बता भी रहा है कि एक्सप्लोर वैरायटी ऑफ रिंगटोन। तो यहाँ पे आप ऐसे भी स्क्रॉल डाउन करके भी आप मतलब स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करके भी आप देख सकते हैं, लेकिन क्यों ना बेटर जब सर्च फीचर दिया हुआ है तो उसी का ही उपयोग करें हम, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक नोटिफिकेशन जो कि मैंने अभी रिसेंटली रखा हो, ठीक है, और वो दिखा देता हूँ मैं आपको। तो अब यहाँ पे मैं एक नोटिफिकेशन सर्च करूंगा, आपको आवाज नहीं आएगी, हम वॉइस इनपुट का यूज करेंगे। तो यहाँ पर मैं वीडियो एक छोटी सी नोटिफिकेशन है सर्च करके आता हूँ, ठीक है। मैं वीडियो को यहाँ पर पॉज कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नोटिफिकेशन आपको दिखाता हूँ, तब तक आपको कहीं जाना नहीं है, ठीक है। तो ये मंडे बोल रहा है, लेकिन आज मंडे ही है, ठीक है। तो आप कहीं जाइएगा नहीं, मैं अभी आया एक नोटिफिकेशन सर्च करके। तो गाइस, यहाँ पर मैंने अपनी नोटिफिकेशन जो है सर्च कर लिया हो, और कौन से सर्च किया हो मैं दिखाता हूँ आपको। ये कूल। तो जब भी आपको कोई मैसेज आएगा तो आपका मोबाइल ऐसा बोलेगा, एक्सक्यूज मी बॉस, यू हैव अ टेक्स्ट मैसेज। तो गाइस, ये थोड़ी मेरी आवाज़ खराब है, तो इतनी अच्छी एक्टिंग हमसे नहीं होती है, ठीक है।
तो आप इसकी खुद की आवाज में सुनिए, क्या फील आएगी। ऐसा लगेगा आपका मोबाइल नौकर आपसे बोल रहा है। तो दिखाता हूँ मैं आपको। Excuse me boss, you have a text message. ये तो टॉक बैक की आवाज है। अब इसकी ओरिजिनल सुनिए। Excuse me boss, you have a text message. क्या बात है ना, ऐसा लग रहा है ना कि हम एक बड़े बॉस है और हमारा मोबाइल हमसे कह रहा है एक्सक्यूज मी बॉस, यू हैव ए टेक्स्ट मैसेज। वाह क्या रिंगटोन है, देखिए। Excuse me boss, you have a text message. ठीक है, तो इसमें ऐसी बहुत सारी आएगी, तो मुझे ये पहली वाली पसंद है, आपको भी ये पसंद ही आई होगी। ठीक है, तो सिंपली अभी इसको नोटिफिकेशन में सेट कैसे करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, Detail of excuse me boss, you have a text message. ठीक है, Double tap to यहाँ पे डिटेल इसका आ रहा है, डिटेल बटन, तो इस पर आपको क्लिक करने पर उससे पहले like excuse me boss, you have a text message. यहाँ से आप इसको लाइक कर सकते हैं, Share excuse me boss, you have a text message. शेयर कर Double सकते हैं। tap 2 seconds. 2 सेकंड, ठीक है, दो सेकंड के लिए। वैसे भी नोटिफिकेशन 2 ही सेकंड की अच्छी होती है। ठीक है, Share excuse like excuse me boss. Detail of excuse me boss. तो इसमें जाएंगे। Note card. तो गाइस ऐड आ गई थी इसलिए आवाज कम करना पड़ा, आवाज ही कम कर देता हूँ। Fin 4 install skip video. ठीक है गाइस, इसमें ऐड बहुत आती है, तो यहाँ पर ऐड आ गई है इसलिए मुझे आवाज कम करना पड़ा। ठीक है, Button. Interstitial close button. चलो Button. क्लोज कर देता हूँ। Double tap. हाँ, Mock up. तो Double. कभी कभी ऐड स्किप हो जाती है, कभी कभी नहीं भी होती है। ठीक है, तो आप थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा। Item info. अब ये आइटम इन्फो आया है, Like excuse me boss, you have. लाइक एक्सक्यूज मी है, Share excuse me boss, और you वही have. शेयर वाला है, Report item. रिपोर्ट कर सकते हैं आप यहाँ Double से। tap. Excuse me boss, you have. ठीक है, ये इसका ये पूरा डिस्क्रिप्शन है, हेडिंग है। Excuse me boss, you have a text message. ठीक है, Excuse me boss, you have a text message. और यहाँ से भी आप इसको प्ले करके सुन सकते हैं, एक बार चेक कर लीजिए। ऐसा Excuse me boss, you have a text message. आवाज बढ़ा देता हूँ क्योंकि अभी ऐड चले गई है। ये देखिए, सुनिए। Excuse me boss, you have a text message. ठीक है, तो यहाँ भी एक प्ले बटन है, 2 seconds. 2 सेकेंड है। Download. डाउनलोड, Double आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। set as. सेट एस Ringtone. रिंगटोन Notification. नोटिफिकेशन। Double. ठीक है, और Alarm. अलार्म, Contact. कॉन्टैक्ट। ठीक है, तो यहाँ पे मेरी ये टोन जो है ऑलरेडी सेट है, तो ऑलरेडी सेट है यहाँ पे। ठीक है, तो इसलिए मैं यहाँ पे इसको सेट नहीं करूँगा। तो जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपसे परमिशन मांगेगा सेट करने के लिए, तो आपको दे देना है। और कॉन्टैक्ट में भी इसी तरह आपको स्पेसिफाई कॉन्टैक्ट के लिए जो भी रिंगटोन सेट करना है तो उसके लिए कॉन्टैक्ट का आ जाएगा। ठीक है, जैसे कि मान लो मैं आपको दिखाता हूँ, अब हम यहाँ से बैक करेंगे। ठीक है, Go back. बैक करते हैं हम यहाँ से, ऐड ना आए। One way home. ठीक है, Double tap. Notification. Mock up. तो मान लो जैसे कि Remove its name. अगर हमें कोई रिंगटोन सेट करना है, ठीक है, तो Detail of iPhone message tone. ठीक है, Play phone message tone. ये एक आईफोन की मैसेज की टोन है। अब जिन लोगों के पास भाई आईफोन नहीं है तो भाई वो एंड्रॉयड को मैसेज टोन करके ऐसा बता सकते थे, भाई मेरे पास भी आईफोन है, ऐसा। देखिए, ठीक है, ये आईफोन की फील आएगा यहाँ पर। तो मान लो अगर मुझे ये रखना है Detail of iPhone तो मैं message इस पे tone. जाऊँगा। Go back. ठीक है, Double item in. मुझे अगर कोई स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट के लिए मैं बता रहा हूँ। ठीक है, iPhone. Play 2 set. Download. Set. Ringtone. Notification. Alarm. Contact. ठीक है, Double tap to activate. जैसे मैं इस पे गया तो मेरे यहाँ पे कॉन्टैक्ट की लिस्ट Select आ जाएगी। contact. तो देखिए लिस्ट आ Double गई। tap. ठीक है, यहाँ पे पूरी Advanced talk time. यहाँ पे 52,100 लिस्ट आ गई है। ठीक है, Advanced talk time. 52.
ठीक है। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ये यहाँ पर सेट हो जाएगा, ठीक है। पर अभी हमें सेट करना नहीं है, हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो बस यही है, ठीक है। तो एक मिनट, ये कुछ, ठीक है। तो इस तरह का इस ऐप का इंटरफेस है और इसमें और भी बहुत सारी है, कैटेगरीज भी है। आप इसमें वॉलपेपर भी रख सकते हैं। इसका मैं आपको नहीं तो लो विजन भाई बोलेंगे भाई हमारे लिए तो कुछ बता ही नहीं, तो उनको भी बता देता हूँ मैं, ठीक है। तो कुछ वॉलपेपर है जो कि हमारे काम के नहीं है, लो विजन लोगों के लिए काम के, ठीक है। ये सुनिए एक बार, हाँ, ठीक है, क्या टोन है। तो ये है जैसे कि एक मिनट, ये कभी कभी ऐड भी आ जाता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे लिव वॉलपेपर टैब है और लिव वॉलपेपर है और ये सिर्फ वॉलपेपर वाला टैब है, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन का कैटेगरी है, इसमें आप जाके इसमें आपको पूरी नोटिफिकेशन मिलेगी, ऑल नोटिफिकेशंस भी आएगी और रिंगटोन्स भी आएगी। तो ये दोनों मिक्स टैब है, ठीक है। और यहाँ पे रिंगटोन है, तो ये आपने देख लिया, ठीक है। ठीक है, तो एक मिनट, एक चीज और दिखानी है आपको। मेन्यू में आपको लेके चलना है, यहाँ पर कुछ चीज दिखा देता हूँ। लॉगिन का प्रोफाइल है, माई अपलोड्स, ठीक है। तो माई अपलोड्स में कुछ नहीं है, बेसिकली यहाँ पे जो अपलोड्स करोगे तो वो दिखाएगा। फेवरेट में आप इसको फेवरेट लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, पर इसकी खास जरूरत नहीं है। सेटिंग है, सेटिंग में कुछ खास नहीं है। रिमूव एड्स है, लेकिन इसके लिए प्रीमियम लेना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए इसको ऑप्शन कॉन्टेक्ट आर्ट, हाँ। तो ये हमारी ईमेल आईडी इसने ले लिया है, ठीक है। तो यहाँ से लॉग इन करना है आपको, बता देता हूँ। प्रोफाइल में जाना है और एडिट, यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। एडिट इससे आ रहा है क्योंकि मेरा ऑलरेडी करा हुआ है। यूजर नेम, ठीक है। ये मेरी ईमेल आईडी का इसने यूजर नेम ले लिया है, ठीक है। डिस्प्ले नेम सहद मलीम, ये यहाँ पर मेरा ऐसा नेम आएगा। और यहाँ पे आपको जब आप जाओगे यहाँ पर तो आपको लॉगिन का बटन मिलेगा। मुझे यहाँ पर लॉग आउट का बटन मिल रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले से लॉगिन कर रखा था, ठीक है। तो यही है इसका इंटरफेस। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज आप कमेंट में जरूर बताइए। और गाइस वीडियो में लाइक की कमी नहीं होनी चाहिए, आप लोग लाइक ही नहीं करते, ठीक है। तो वीडियो में लाइक करिए और शेयर करिए फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और मैं मिलूंगा आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तो और ही करते बैठूंगा मैं। तो मैं मिलूंगा मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। और जाने से पहले एक बात कि टेलीग्राम चैनल आप लोगों के लिए दिया गया है, ज़रूर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ आप लोगों के लिए टेक्स्ट टू स्पीच रखे गए और आने वाले समय में कुछ गेम्स भी वहाँ पे अपलोड किए जाएंगे जो कि हम विजुअली इम्पेयर्ड लोगों के लिए है, ठीक है। तो कुछ गेमिंग वीडियो भी आएगी जो कि हम खेल सकते हैं, क्रिकेट वगैरह, कार वगैरह, ठीक है। तो अगर आपको ये सब वीडियो देखना है तो चैनल पे आपको बने रहना पड़ेगा, ठीक है। तो मिलता हूँ मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।